कपड़े जल्दी क्यों सूखते हैं, इसका मैं आंसर देने वाला हूँ गाइस। कि क्यों हवा जल्दी आने से कपड़े जल्दी सूखते हैं। अब यहाँ पे देखो, गीले कपड़े को ध्यान से देखोगे ना तो इसके अंदर के वाटर मॉलिक्यूल्स घूमते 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 वो बाहर आते हैं और इसी को हम लोग बोलते हैं इवेपोरेशन। कपड़ों को धूप में रखोगे तो इसके अंदर की मॉलिक्यूल्स की एनर्जी बढ़ेगी और मॉलिक्यूल जल्दी बाहर आएंगे और इवेपोरेशन बढ़ जाएगा और कपड़े जल्दी सूखेंगे। अब दूसरा क्वेश्चन जो था, हवा चलने से कपड़े जल्दी क्यों सूखते हैं, उसका थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड बट सिंपल। अब यहाँ पे देखो, गीला कपड़ा है, गीला कपड़े से वाटर मॉलिक्यूल्स बाहर आ रहे हैं, बाहर आके वो यहाँ पे जमा हो रहे हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं मॉइस्ट एयर। ओके, इसमें होता क्या है कि कपड़ों से कुछ वाटर मॉलिक्यूल्स बाहर आ रहे हैं और मॉइस्ट एयर से कपड़ों के अंदर भी कुछ वाटर मॉलिक्यूल जा रहे हैं, जिसके वजह से इवेपोरेशन रेट कम हो गया। बट वही हवा चल गई और उस मॉइस्ट एयर को हवा लेके गई दूर, तो क्या हो जाएगा, कपड़ों से सीधे मॉलिक्यूल्स बाहर आ जाएंगे, इवेपोरेशन बढ़ जाएगा और कपड़े जल्दी सूख जाएंगे।